हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल एजेस फनी फ्रैंक में सबका स्वागत है। सो गाइस, आज हम लोग लेके आए हैं खतरनाक फ्रैंक जिसका रिएक्शन बना है जबरदस्त। सो गाइस, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू। हट, यहाँ भी फाइटिंग कर रहा है। हाँ, बैकअप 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 बैकअप। सॉरी। वाह क्या सीन है। Once more! Once more! ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। हाँ भाई। कैसी लगी? मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। Sorry. गई बहन डर। नो। जनता माफ नहीं करेगी। तू समझा? नो। नहीं, तू समझा नहीं। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया।
यही नहीं, अभी और सुनिए। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई। को शेट ठोक दीजिए महाकाल का, ठोक दीजिए। 5,000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4,000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।